Good morning, everyone. So we have already completed our chapter 2 of history, nationalism in India. Today we will do a complete revision of the chapter through a kind of summary, a small story kind of thing, so that you can understand the whole thing in one continuation and with links, and so that you can just memorize it as a story. So let us start. To start with this chapter, first of all we should know what is the meaning of nationalism. Nationalism ka matlab hota hai, jaise if we talk in terms, if I ask you today, what do you understand by nationalism? You will say, ma'am, patriotism and having a feeling of being loyal to one's own country and belonging to one country. So ye jo sari ideology hai, ye kaise aayi thi and how did it take the current phase, that is more important. So nationalism somewhere is actually sense of belongingness. मतलब सारे के सारे हम लोग सेम हैं, अपना कल्चर सेम है, पास्ट सेम है, एंड वन मोर थिंग कॉमन विच वॉज इम्पॉर्टेंट ड्यूरिंग दिस फेज वॉज दैट वी ऑल वर फाइटिंग अगेंस्ट वन कॉमन एनिमी, जो थे ब्रिटिशर्स, यानी अगेंस्ट द इंपीरियलिस्ट रूल. सो वी वर फाइटिंग सो दैट वी कैन बिकम इंडिपेंडेंट एंड वी आर फ्री फ्रॉम दिस कलोनियल थिंग. अब नाउ आफ्टर दिस लेट अस स्टार्ट विद द chapters, so you can say the main topic. और जब हम main topic की बात करते हैं, we will actually be seeing the story of India from 1920s, but 1920-1990 से start करने से पहले एक छोटा सा background जैसे ले लेते कि उससे पहले India में हो क्या रहा था. You all know कि the world was involved in the First World War during 1914 to 1918. So there were two big powers which were fighting during the First World War, which is the Central Powers and the Allied Powers. And there were lots of casualties, many people died, many were injured, lot of economic problems were there, and the whole world was facing crisis. So though India was not directly the part of this World War, but still it was indirectly involved. Why indirectly? Because the Britishers, they were ruling over us and they were involved in the war. So hum kahin na kahin isse connected the. So bahut zyada problems Indians ko bhi face karni padte. Now what were these problems? सबसे पहली बात हुआ कि ब्रिटिश जो है वो कंटिन्यूस इंगेज थी इन वॉर. तो जब वो कंटिन्यूस इंगेज थी इन वॉर, इट नीडेड लॉट ऑफ मनी for its defense and war purposes. So they thought ki paise kahan se laaye, apne paise laayenge from the Indians or from the area where we are, you can say that we are ruling over it. Yani jo unki colonies the unse wo sochte the paise kaise extract kare, and India wo one of the most important colonies. So in logo ne kya kiya, bahut sari jo custom duties hai aur bahut sare jo taxes hai unko bada diya. तो कस्टम ड्यूटीज को इंक्रीज कर दिया था, कुछ नए टैक्सेस जो इससे पहले नहीं लिए जाते थे इनकम इंडियन से, वो भी इंट्रोड्यूस किए, जैसे इनकम टैक्स. और इसी टाइम पे हम देखेंगे कि सारी चीजों के प्राइसेस जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ गए थे. तो इंडिया के जो कॉमन लोग हैं उनको बहुत ज्यादा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही थी. इसके अलावा फोर्स रिक्रूटमेंट करा रहे थे, यानी इंडियन को बोल रहे थे जबरदस्ती यू विल हैव टू फाइट फॉर अस इन द वॉर. Indians, those who did not wanted to be the part of the war, या इसकी जाके जिनको दूर जाके लड़ना नहीं था, उनको भी forcefully वो लोग बोलते थे you will have to join the army and fight for us, that is Britishers. उसके बाद coincidentally उसी टाइम से माइन हो गया 1918, 1919 और 1920 के आसपास जो है, माइन के साथ साथ इंफ्लुएंजा एपिडेमिक भी फैल गया. तो मतलब कंटिन्यूस बहुत सारे प्रॉब्लम्स आ गई. तो जब सेंसस हुआ था 1921 का, तो ये देखा कि अराउंड 12 टू 13 मिलियन जो लोग हैं इंडिया के, दे एक्चुअली डाइड ड्यूरिंग दिस पीरियड बिकॉज ऑफ सो मेनी प्रॉब्लम्स दैट दे वर फेसिंग. नाउ आफ्टर दैट व्हाट हैपेंड, द इंडियन थॉट कि जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर एंड होगा तो उसके बाद हो सकता है कि जो हमारी प्रॉब्लम्स है वो कहीं ना कहीं सॉल्व हो जाए, पर ऐसा कुछ नहीं हुआ. And the problems continued.
अब इसी टाइम पे वी सी द कमिंग ऑफ गांधी जी. गांधी जी केम फ्रॉम साउथ अफ्रीका इन इंडिया, ही केम बैक टू इंडिया इन 1915 एंड देन ही स्टार्टेड टू फाइट अगेंस्ट द प्रॉब्लम्स दैट इंडियंस वर फेसिंग. इन्होंने पहले अफ्रीका में तो जो है जो अफ्रीकन लोग हैं उनकी हेल्प की इन फाइटिंग अगेंस्ट द इनजस्टिसेस दैट वर डन टू देम. बट उसके बाद जब ये इंडिया में आए देन ही स्टार्टेड लॉट्स ऑफ मोर मूवमेंट फॉर द प्रॉब्लम्स दैट द इंडियंस वर फेसिंग. जो एक नई चीज गांधी जी अपने साथ लाए थे वो था सत्याग्रह. सत्याग्रह क्या होता है? संपोर्ट एक्चुअली स्ट्रगल फॉर द ट्रुथ. और यहाँ पे ये इन्होंने बार बार ये भी बोला था कि हम लोग अपने जो भी प्रोटेस्ट करेंगे उसमें क्या करेंगे, वायलेंस यूज नहीं करेंगे, नॉन वायलेंस करेंगे और जो ऑपरेटर है यानी जो ब्रिटिशर्स है उनको वी विल चेंज देयर हार्ट. और उनको खुद पता चलना चाहिए कि भाई आप यू आर डूइंग समथिंग रॉन्ग एंड यू शुड स्टॉप डूइंग दैट. नाउ आफ्टर दैट व्हेन गांधी जी केम विद दिस आइडियोलॉजी ही कंप्लीटेड थ्री सत्याग्रह मूवमेंट, थ्री वेरी इंपॉर्टेंट. अब इसको सीक्वेंस में याद रखना. 1915 में गांधी जी आए अफ्रीका से वापस इंडिया. 1916 में चंपारण में बिहार में उन्होंने देखा कि प्लांटेशन वर्कर्स जो है जो इंडिगो फार्मर्स हैं वो लोग बहुत ज्यादा स्ट्रगल फेस कर रहे हैं एंड ब्रिटिशर्स आर नॉट गिविंग देम एनी इम्पोर्टेंस. सो दे वांटेड टू प्रोटेस्ट अगेंस्ट द थिंग्स दैट वर बीइंग डन टू देम. सो गांधी जी स्टार्टेड विद द सत्याग्रह एंड हेल्प दीज पीपल. उसके बाद 1917 में क्या हुआ था? 1917 में हम देखेंगे कि खेड़ा डिस्ट्रिक्ट, खेड़ा डिस्ट्रिक्ट कहाँ था? खेड़ा डिस्ट्रिक्ट था इन गुजरात. वहाँ पे जो पीजेंट्स थे वो लोग भी प्रॉब्लम फेस कर रहे थे इन टर्म्स ऑफ द थिंग्स दैट वर बीइंग डन विद देम. डन विद देम मतलब जो ब्रिटिशर्स हैं वो ना उनके रेवेन्यू कम कर रहे थे ना उनकी प्रॉब्लम समझ रहे थे. तो जो खेड़ा में रीजन्स थे उनको भी बहुत प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही थी और गांधी जी ने उनके साथ मिलकर सत्याग्रह किया और सत्याग्रह करने के बाद उनको बहुत सारे कंसेशन मिल गए. यानी ये सत्याग्रह जो है ये भी क्या हो गया? सक्सेसफुल हो गया. अब आए वो अहमदाबाद में. जब वो अहमदाबाद में आए तो उन्होंने देखा कि अहमदाबाद के जो मिल वर्कर्स हैं वो उनको भी बहुत सारी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है. मतलब जो वर्किंग कंडीशन है वो अच्छी नहीं है, उनके वेजेस अच्छे नहीं है और ये वाली सारी प्रॉब्लम. तो गांधी जी ने उनके साथ भी मिलकर सत्याग्रह किया और जब उनके साथ मिलकर सत्याग्रह किया तो वहां पे भी उनको सक्सेस मिली. अब जब ये कंटिन्यूस थ्री एरियाज पर गांधी जी को सक्सेस मिल गई देन ही थॉट दैट नाउ वी शुड प्लान फॉर अ बिगर मूवमेंट ताकि जिसमें हम ऑल ओवर इंडिया सारे जो लोग हैं उनको इन्वॉल्व कर सकें. एंड कोइंसिडेंटली हम बोल सकते हैं उसी टाइम एक एक्ट आया था रॉलेट एक्ट 1919. ब्रिटिशर्स ने ये एक्ट निकाला था और ये बहुत हरिडली निकाला था. आफ्टर फर्स्ट वर्ल्ड वॉर इनको डर लग रहा था कि इंडियंस जो है वो ज्यादा प्रोटेस्ट ना कर लें और कोई जो अपना मूवमेंट है बहुत ज्यादा ना बढ़ जाए. तो फिर जो ब्रिटिश है इन्होंने रॉलेट एक्ट निकाला जिसमें बहुत सारे इंडियंस ने बोला था कि ये सही नहीं है बट दे आर नॉट लिसनिंग टू देम. इसमें इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल ने जो लॉ पास किया इसमें ये लिखा हुआ था कि जो इंडिया में पॉलिटिकल एक्टिविटीज और प्रोटेस्ट बढ़ रहे हैं इसको कम करने के लिए हम किसी को भी पॉलिटिकल प्रिजनर, अगर हमें लग रहा पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व है और पॉलिटिकल को हम प्रिजनर बना सकते हैं और 2 साल तक विदाउट एनी ट्रायल. यानी जनरली यू नो जब केस चलता है तो कोर्ट में जाते हो आप बताते हैं वो लोग दोनों साइड के लॉयर्स होते हैं कि ये सही है गलत है पर वो बोले विदाउट ट्रायल हम किसी भी पॉलिटिकल जो लीडर है उसको क्या कर सकते हैं? वी कैन पुट देम बिहाइंड द बार्स फॉर 2 इयर्स विदाउट ट्रायल. तो इसके लिए ऑल ओवर इंडिया जो है प्रोटेस्ट हुए. गांधी जी ने बोला नॉन वायलेंस सिविल डिसोबीडियंस स्टार्ट करते हैं. हड़ताल स्टार्ट की उन्होंने 6 अप्रैल से. इंडियंस ने हम बोलेंगे इन बिगर वे दे पार्टिसिपेटेड. रैलीज ऑर्गेनाइज हुई, वर्कर्स स्ट्राइक किए रेलवे वर्कशॉप पे. और जब ब्रिटिशर्स ने देखा कि इतना ज्यादा हो रहा है तो उन्होंने सोचा कि है ना एक काम करते हैं लीडर्स को पकड़ लेते हैं तो खुद ही क्या होगा मूवमेंट स्लो डाउन हो जाएगा और खत्म हो जाएगा. पर लोकल लीडर्स अमृतसर के जो है उनको पकड़ के जेल में डाल दिया गया. गांधी जी को बोला आप दिल्ली नहीं जा सकते.
अब 10 अप्रैल को एक पीसफुल प्रोसेशन जा रहा था, यानी जैसे रैली जैसी जा रही थी और एकदम पीसफुली जा रहे थे वो लोग, बस अपना स्लोगन बोल रहे थे कि हम इसके अगेंस्ट हैं और ये गलत हो रहा है एंड दिस एंड दैट। और उसी टाइम क्या हुआ कि जो पुलिस है उन्होंने फायरिंग कर दी इससे, ये जो पीसफुली प्रोटेस्ट कर रहे थे इंडियन लीडर्स उनसे। तो इसके बाद क्या हुआ, जो अमृतसर है यहाँ पे लग गया मार्शल लॉ। मार्शल लॉ का मतलब होता है कि लॉ एंड ऑर्डर की रिस्पॉन्सिबिलिटी जो पुलिस के पास होती है वो अब मिलिट्री के पास आ गई। तो अमृतसर में लग गया था मार्शल लॉ और बहुत लोगों को पता नहीं था कि मार्शल लॉ लग गया। तो 13 अप्रैल यू नो वन इम्पोर्टेंट फेस्टिवल बैसाखी, अमृतसर में बहुत सारे लोग जो है आके बैसाखी का फेयर अटेंड करने आए थे। तो देयर वाज अ गार्डन जलियांवाला बाग, मेनी ऑफ दी पीपल केम जस्ट टू सेलिब्रेट बैसाखी एंड फ्यू वर देयर टू प्रोटेस्ट अगेंस्ट दिस एक्ट। एंड एक्चुअली जो अमृतसर के लीडर्स जिनको पकड़ लिया गया था उनके खिलाफ। After that, what happened was people were just celebrating Baisakhi and few were actually peacefully, few leaders were giving speech and few others were listening. So suddenly General Dyer entered this garden and blocked all the exit points and asked his troops to directly fire. मतलब directly इसने बोला कि shoot कर दो जितने भी लोग हैं उसे। People should not go out. Many, many were killed, many were, you can say, and because they did not had any way to go out. और सबसे मेन बात ये थी कि इसमें ज्यादातर जो है वो इनोसेंट लोग थे, who did not come for any kind of political activity. They did not know what was happening. And when General Dyer did this thing, he thought that he will create टेरर और फियर इन द माइंड ऑफ पीपल कि भाई ये जो ऐसे कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं लोग डर जाएंगे एंड दे विल नॉट प्रोटेस्ट इन फ्यूचर। बट हो गया उल्टा। उल्टा कैसे हुआ, पीपल केम ऑन स्ट्रीट स्पेशली इन द टाउन नॉर्थ इंडिया में कि है ना, हाउ कैन यू एक्चुअली किल सो मेनी इनोसेंट पीपल एंड हाउ कैन यू डू सच काइंड ऑफ थिंग। पीपल केम आउट इन स्ट्रीट प्रोटेस्टिंग, स्ट्राइक हुए थे, क्लैशेस विद पुलिस हुए थे, अटैक्स ऑन गवर्नमेंट बिल्डिंग, और अपने को पता है ब्रिटिश भी तो चुप बैठने वाले हैं नहीं। दे स्टार्टेड विद ब्रूटल रिप्रेशन, यानी ये सब बीटिंग अप, लाठीचार्ज, ये सब तो किया ही था, शूटिंग वगैरह, बट इसके साथ वो बहुत ज्यादा ह्यूमिलिएशन भी कर रहे थे। ह्यूमिलिएशन किसकी कर रहे थे, जो इंडियंस प्रोटेस्ट कर रहे थे, मतलब उनको इंसल्ट कर रहे थे, उनको बोले थे जमीन यू ले डाउन ऑन द फ्लोर एंड यू कैन सी इन द पिक्चर्स, अपनी नाक रखो जमीन पे एंड हमें सलाम करो, सॉरी बोलो, अपोलोजाइज करो, मतलब वेरी वेरी यू कैन से इंसल्टिंग काइंड ऑफ थिंग्स वर डन विद द इंडियन। उसके बाद जो इंडियन के लोगों को मतलब भगाया गया, कुछ पुलिस के बॉम्ब वगैरह भी गिरे। तो जब गांधी जी ने देखा कि इतना सारा वायलेंस हो गया है तो ही फाइनली कॉल्ड ऑफ दिस मूवमेंट। When he called off this movement, there were few things that he actually learned from this movement. Gandhi ji ne dekha ki ek to ye movement jo hai ye sirf town se tha aur itna zyada matlab successful nahi ho paya, to aur itna zyada overall India isme part nahi liya mass in terms of mass India movement. So he thought now let us think of something which is more bigger. और तो बहुत बड़ा आपने सोचते हैं जिसमें सारे इंडिया के जो लोग हैं वो इन्वॉल्व है। अब जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर एंड हुआ था तो क्या हुआ था, ऑटोमन टर्की जो है वो हार गई। हमें पता है द कंट्री दैट इज डिफीटेड हैज टू साइन अ पीस ट्रीटी। अब उनको साइन करनी होती है पीस ट्रीटी, और ये जो पीस ट्रीटी है इसको हम बोल सकते हैं कि जो कंट्री हारती है उनकी जो पीस ट्रीटी है वो कहीं ना कहीं बहुत ह्यूमिलिएटिंग होती है। मतलब उनसे बहुत सारे उनके पॉलिटिकल पावर्स भी ले लेते हैं, उनके बहुत सारे हम बोलेंगे कि जो टेरिटरीज है उनके साथ साथ मॉनिटरी टर्म्स में भी बहुत कुछ ले लेते हैं। तो जो ऑटोमन टर्की के रूलर थे हु वाज कॉल्ड द खलीफा वाज एक्चुअली आल्सो द स्पिरिचुअल हेड ऑफ इस्लामिक वर्ल्ड। यानी जो ये सारे मुस्लिम्स हैं ऑल ओवर द वर्ल्ड आल्सो कंसिडर्ड हिम एज द स्पिरिचुअल हेड। तो जब उनको ये पता चला कि जो खलीफा है उनको साइन करना पड़ेगा एक ह्यूमिलिएटिंग ट्रीटी जिसमें उनके पॉलिटिकल पावर्स सारे ले लिए जाएंगे,
मुस्लिम ऑल ओवर द वर्ल्ड वर प्रोटेस्टिंग, ठीक है, मुस्लिम सारे जितने भी वर्ल्ड ऑल ओवर द वर्ल्ड स्प्रेड आउट थे, सब प्रोटेस्ट कर रहे थे अपने अपने कंट्री में फॉर्म, अलग अलग फॉर्म्स में. वैसे ही जो मुस्लिम ब्रदर्स है, दो मोहम्मद और शौकत अली, मोहम्मद अली और शौकत अली, ये जो है इन्होंने भी इंडिया में स्टार्ट किया था खिलाफत मूवमेंट, जिसमें ये लोग भी बोल रहे थे और ब्रिटिशर्स से डिमांड कर रहे थे कि जो ह्यूमिलिएटिंग ट्रीटी आप खलीफा से साइन करवा रहे हो उसको अनडू करो, यानी जो ह्यूमिलिएशन है वो नहीं होनी चाहिए, अंडन होनी चाहिए. तो गांधी जी ने सोचा ये एक अच्छा तरीका है, इफ आई इन्वॉल्व द खिलाफत मूवमेंट विथ द नॉन कॉपरेशन मूवमेंट दैट ही वॉज थिंकिंग ऑफ स्टार्टिंग इन इंडिया. इन्होंने सोचा अगर अपने दोनों को ऐड कर लेते हैं तो ये मूवमेंट क्या हो जाएगा, बहुत बड़ा हो जाएगा. तो कैलकटा सेशन में कांग्रेस में 1920 में ही रिक्वेस्टेड अ नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, जिसमें इन्होंने बोला हम खिलाफत मूवमेंट को भी इसमें ऐड कर रहे हैं अलॉन्ग विद द डिमांड ऑफ स्वराज. स्वराज मतलब हमें सम फॉर्म ऑफ इंडिपेंडेंस चाहिए इन रूलिंग आवर सेल्फ. तो इसके साथ साथ हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए ये जो खिलाफत मूवमेंट वाले लोग डिमांड कर रहे हैं वो भी फुलफिल की जाए. नॉन कॉपरेशन में जब स्टार्ट किया था तो हम ये क्यों बोले, गांधी जी ने क्यों नॉन कॉपरेशन मूवमेंट स्टार्ट किया था, ही स्टार्टेड दिस मूवमेंट बिकॉज ही थॉट, इन्होंने अपनी बुक की स्वराज हिंद स्वराज 1909 में लिखी थी, जिसमें इन्होंने ये बोला था कि ब्रिटिश हमारे ऊपर रूल इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि हम उनसे कॉपरेट कर रहे हैं. तो अगर वी स्टॉप कॉपरेटिंग विद द ब्रिटिशर्स देन ब्रिटिशर्स विल नॉट बी एबल टू रूल अस. देन ही सेड दैट सो वी विल हैव टू एक्चुअली स्टार्ट विद दिस नॉन कॉपरेशन मूवमेंट बिकॉज ही सेड अगर हम नहीं करें कॉपरेट तो एक साल में उनको छोड़ना पड़ेगा इंडिया, जो एक साल में नहीं हुआ था. बट ही सेड कि अब से कॉपरेट करें इसीलिए दे आर एबल टू रूल, सो वी शुड स्टॉप कॉपरेटिंग विद देम. फिर उन्होंने बोला नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को अलग अलग स्टेजेस में अपने स्टार्ट करेंगे. सबसे पहले अपने टाइटल्स जो हमने अवार्ड जो गवर्नमेंट ने हमें दिए हैं, सर या नवाब जो भी अगर टाइटल्स दिए हैं वो हम वापस दे देंगे उनको. जितने भी सिविल सर्विसेज हैं, चाहे पुलिस से रिलेटेड हो, आर्मी कोर्ट स्कूल में जो बच्चे पढ़ने जाते हैं ज्वाइन करते हैं एज टीचर एंड प्रोफेसर, वो भी हम काम छोड़ देंगे. फिर गांधी जी एंड शौकत अली ने पूरे ऑल ओवर इंडिया में कोशिश की कि वो एक टूर जैसे करें और लोगों को बताएं कि हम जो मूवमेंट है ये स्टार्ट कर रहे हैं, इसको आप लोग सारे क्या करो, सपोर्ट करो. सो विद दिस स्टार्टेड द नॉन कॉपरेशन मूवमेंट. बट इसको स्टार्ट करने से पहले एक और कंफ्यूजन आ गई थी कि कांग्रेस के विद इन ही जो बहुत सारे ऐसे लीडर्स थे जो एग्री नहीं हो रहे थे नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के लिए. नॉन कॉपरेशन मूवमेंट एग्री नहीं हो रहे थे, वाई, बिकॉज दे सेड कि हम बोल रहे हैं कि काउंसिल इलेक्शन को अपने क्या करेंगे, काउंसिल इलेक्शन को अपने बॉयकॉट करेंगे. बट दे सेड कि अपने को काउंसिल इलेक्शन का पार्ट बन के रहना चाहिए और जो ब्रिटिशर्स की वर्किंग है उनको इंटरप्ट करना चाहिए और कोशिश करना चाहिए कि वो इंडिया के लिए कुछ बेनिफिशियल पॉलिसीज लाए. सो वन सेक्शन ऑफ द कांग्रेस वाज सेइंग दैट वी शुड नॉट बॉयकॉट द काउंसिल इलेक्शन, वेयर एज द अदर वाज सेइंग दैट वी शुड बॉयकॉट एवरीथिंग, देन ओनली दे विल अंडरस्टैंड that the Indians are not happy with whatever we are doing and we need to take some you can say developmental stage, या हम बोल देंगे कि कुछ independence से related Indians को देना ही पड़ेगा. Finally December 1920 में एक compromise हुआ जिसमें सारे leaders मान गए थे कि okay we will start with the non-cooperation movement. फिर जो ये नॉन कॉपरेशन मूवमेंट है फाइनली ये स्टार्ट हुआ इन जनवरी 1921, वेयर द खिलाफत मूवमेंट वाज आल्सो द पार्ट ऑफ द नॉन कॉपरेशन मूवमेंट. ऑल द सोशल ग्रुप्स पार्टिसिपेटेड, हम बोलेंगे कि मेनी ऑफ द सोशल ग्रुप्स एक्चुअली पार्टिसिपेटेड, बट द प्रॉब्लम वाज वी विल अंडरस्टैंड कि एवरी सेक्शन अंडरस्टूड स्वराज इन देयर ओन टर्म, मतलब अपने ही अलग परसेप्शन हो गया था, अपने गोल्स के हिसाब से वो स्वराज का मतलब समझ रहे थे. तो वी विल बेसिकली सी दैट हाउ द पीपल ऑफ टाउन
विलेज एंड प्लांटेशन वर्कर्स वर्क और यू कैन से पार्टिसिपेटेड इन द नॉन कॉपरेशन मूवमेंट. So first we start with the people who were actually participating in non-cooperation movement in the town. जैसे गांधी जी ने बोला था कि हम अलग अलग stages में join करेंगे, वैसे ही अलग अलग stages में इसको carry on करेंगे non-cooperation को, वैसे ही इन लोगों ने किया. Middle class ने बहुत अच्छी तरीके से इसमें participate किया. Students ने government schools और colleges छोड़ दिए, teachers ने resign कर दिया, लॉयर्स ने लीगल प्रैक्टिसेस अपनी छोड़ दी. सिर्फ एक ग्रुप था जो मद्रास, बाकी सबने इलेक्शन भी बॉयकॉट किए, सिर्फ मद्रास वाला जो ग्रुप था जस्टिस पार्टी के नाम से, उन लोगों ने इसमें पार्ट नहीं लिया था नॉन कॉपरेशन में, और काउंसिल इलेक्शन में पार्ट ले लिया था क्योंकि ये ग्रुप चाहते थे कि, क्योंकि ये नॉन ब्राह्मण थे तो ये सोचते थे कि ब्राह्मण हमें वैसे तो पावर लेने नहीं देते, तो अभी जब ये लोग नहीं कर रहे पार्टिसिपेट तो अपने लोग कर लेते हैं. और फिर बाकी सारे लोगों ने, तो जस्ट रिमेम्बर, सिर्फ जो मद्रास की जस्टिस पार्टी थी उन्होंने काउंसिल इलेक्शन को बॉयकॉट नहीं किया, बाकी सब ने बॉयकॉट किया था. उसके बाद आ जाते हैं फॉरेन बूथ वर बॉयकॉटेड, लिकर शॉप्स वर टिकेटेड, उनको खोलने नहीं देते शॉप को, और मतलब उनको कन्विंस करते हैं दैट डोंट एंटर द शॉप एंड डोंट बाय, और गेट जो है उनको कवर अप करके रखते हैं. फॉरन क्लोथ जो है उनको लोग यूज तो करते ही नहीं थे, साथ में जो थे उनके पास उसको भी वो लोग बर्न करने लग गए थे. और इसका रिजल्ट जो है ब्रिटिश इकोनॉमी में बहुत नेगेटिव हुआ. सबसे पहले जो इंपोर्ट ऑफ फॉरन गुड्स था जो इंडिया में आता था उनका, वो हाफ हो गया 1921 से 1922 के बीच में. इट्स वैल्यू ड्रॉप From rupees 102 crore to 57 crore, जो हम approximately बोल सकते हैं half है. Merchants और traders ने बोल दिया हम foreign goods में trade नहीं करेंगे और हम foreign goods को finance भी नहीं करेंगे. अब जब with the spread of movement further, लोगों ने क्या किया, जो imported clothes है उनको खरीदना तो बंद कर दिया, पहनना भी बंद कर दिया, जो थे उनको जलाना शुरू कर दिया. जिसके कारण एक और पॉजिटिव चीज अपने इंडिया के लिए हुई कि इंडिया की टेक्सटाइल मिल्स और हैंडलूम जो है उनका प्रोडक्शन बढ़ता, थोड़ा सा बढ़ गया एंड दे वर डेवलपिंग. बट ये जो मूवमेंट है जितने अच्छे और एनर्जी से शुरू हुआ था उतना ये कंटिन्यू नहीं कर पाया. क्यों नहीं कर पाया कंटिन्यू, क्योंकि कुछ प्रॉब्लम थी. क्या प्रॉब्लम थी, सबसे पहली प्रॉब्लम ये थी कि खादी, अगर फॉरेन गुड्स नहीं ले रहे तो खादी पहनेंगे, खादी के जो कपड़े थे दे वर रियली एक्सपेंसिव as compared to the mass produced milk cloth, so people, especially poor people, could not afford it. इसके अलावा British institutions तो अपने boycott कर दिए, but India में अभी तक इतने alternative institutions थे ही नहीं that we can join them. So obviously Indian institutions आ रहे थे, पर बहुत धीरे धीरे आ रहे थे, तो it was of you can say very less benefit, या मतलब Indians को इतना इससे कुछ फायदा नहीं हो पा रहा था. स्टूडेंट्स और टीचर्स कितने दिन तक बिना अपनी पढ़ाई के और बिना पढ़ाए रह सकते हैं, तो दे वेंट बैक टू द गवर्नमेंट स्कूल. लॉयर्स भी धीरे धीरे क्या है गवर्नमेंट के कोर्स को ज्वाइन करना शुरू कर दिया. तो हम बोलेंगे इसलिए जो टाउन्स में जो मूवमेंट्स है वो धीरे धीरे क्या हो गया, स्लो डाउन हो गया. देन वी मूव ऑन टू नेक्स्ट वन, जिसमें क्या हुआ हम देखेंगे कंट्री साइड, बेसिकली ये जो हम बोलते हैं विलेजेस की साइड, वहां पे क्या हुआ था. वहां पे ये हुआ कि जो तालुकदार और लैंडलॉर्ड है ये लोग नॉर्मल जो पीजेंट्स थे उससे मैमथ मतलब बहुत हाई अमाउंट में रेंट लेते थे, बहुत सारे अलग अलग टैक्सेस लेते थे. तो पेजेंट्स जो है वहां पे ऑलरेडी परेशान थे और अपने वे में प्रोटेस्ट कर ही रहे थे. जो उनके लीडर थे वो थे रामचंद्र, जो कि सन्यासी थे और वो फिजी से आए हुए थे. पहले वो इंडेंचर्ड लेबर थे, इंडेंचर्ड मतलब कॉन्ट्रैक्टेड लेबर थे जिनको फिजी भेजा गया था काम के लिए. और ये है कि इन जगहों के जो पेजेंट्स हैं उनको बेगार करना पड़ता था, जो होता है फोर्स लेबर और वर्क विदाउट द पेमेंट. तो वो किसके लिए करते थे, लैंडलॉर्ड और ये तालुकदार इनके लिए करते थे. तो पेजेंट्स के पास कोई सिक्योरिटी भी नहीं थी ऑफ टेन्योर, मतलब कब उनको जिस लैंड पे वो काम कर रहे हैं वहां से निकाल दिया जाए, उसका कोई भी उनके पास फिक्स वो नहीं था, टाइम पीरियड नहीं था. जब भी लैंडलॉर्ड की इच्छा दे कुड रिमूव देम फ्रॉम देयर.
So these people are facing a lot of problems. So their demands were actually ki revenue should be reduced, bazaar ko abolish karo. और देन दे स्टार्टेड दिस वन थिंग सोशल बॉयकॉट ऑफ ऑपरेसिव लैंडलॉर्ड. इनको बोला कि हम ना जो बेसिक सर्विसेज है ना सोशल सर्विसेज जैसे वॉशमैन की बार्बर्स की जिसको इन्होंने नाम दिया था नाई धोबी बंद, ये हम इनको फैसिलिटीज प्रोवाइड नहीं करेंगे ना वॉशमैन की ना बार्बर की. और है ना उसके बाद धीरे धीरे ये लोग मर्चेंट्स और उनके हाउसेस को अटैक भी कर रहे थे. दिस वॉज दैट दे वर ऑलरेडी डूइंग. अब जून 1920 में जब जवाहरलाल नेहरू ने टूर किया यहाँ पे तो उन्होंने देखा कि अवध में अवध के लोगों से बात की और उनकी प्रॉब्लम्स को समझा. तो अक्टूबर 1920 में उन्होंने अवध किसान सभा सेटअप कर ली थी और हेड जो थे इसके जवाहरलाल नेहरू थे और बाबा रामचंद्र थे. उसके बाद क्या हुआ, देन विद इन अ मंथ 300 ब्रांचेस ओपन हो गई थी ऑफ दिस सेम किसान सभा. उसके बाद इट मीन्स इट वॉज रियली वाइड स्प्रेड एंड पीपल वर पार्टिसिपेटिंग इट. पर उसके बाद क्या हुआ, जो प्रेजेंस मूवमेंट है ना वो वायलेंट और थोड़ा अनप्लेजेंट फॉर्म ले रहा था. कैसे, जो तालुकदार थे उनके हाउसेस पे प्रिजेंस अटैक कर रहे थे, बाजार को लूट रहे थे, ग्रेन होल्स यानी जहाँ पे ग्रेन इकट्ठे किए जा रहे थे जो ट्रेडर्स के उन पे अटैक करके ग्रेन लेके जा रहे थे वो लोग. और पेजेंट जो है वो ऐसे डिक्लेयर कर रहे थे कि गांधी जी ने बोला है कि टैक्सेस ही नहीं देने, हम नहीं दे रहे थे. और फिर बोल रहे गांधी जी ने बोला है कि सारे लैंड को है ना गरीब लोग आपस में डिस्ट्रीब्यूट कर लो. फिर बोल रहे कि गांधी जी ने ऐसे बोला, गांधी जी ने वैसे बोला. मतलब इन द नेम ऑफ महात्मा गांधी दे वर फुलफिलिंग देयर ओन डिजायर्स. जो उनके गोल्स थे, जो उनकी ग्रीवियंसेस थी उसको वो सॉल्व कर रहे थे इन द नेम ऑफ गांधी. अब इसके बाद क्या हुआ कि नेक्स्ट जो हम देखेंगे ऑफ द ट्राइबल पीपल, जिसमें एक इंसिडेंट है अपना जो आंध्र प्रदेश का है गौदम हिल्स में. यहाँ पे क्या हुआ था, पेजेंट्स रहते थे और ये जो पेजेंट्स थे पेजेंट क्या हम बोलेंगे ट्राइबल पीपल थे जो पूरा फॉरेस्ट थे जिनकी लाइफ डिपेंड करती थी, उनको गवर्नमेंट ने फॉरेस्ट में जाने से मना कर दिया. कौन थे ये, जब रिजर्व फॉरेस्ट किया तो मना कर, मतलब इन लोगों को जाने से मना कर दिया और बोला आप ना कैटल को ग्रेस करवाओगे ना हर्ड को, ना फ्यूल वुड कलेक्ट कर सकते हो आप, ना आप फ्रूट यहाँ से कलेक्ट कर सकते हो. तो इनकी लाइवलीहुड एक तरीके से बैडली अफेक्ट हो गई थी. तो इन्होंने सोचा कि क्यों हमारे ट्रेडिशनल राइट्स जो है वो ब्रिटिशर्स ने ले लिए. इतना ही नहीं, दे आस्क्ड देम टू डू द फोर्स लेबर, मतलब बेगार करो क्योंकि रोड के बीच ये सॉरी फॉरेस्ट के बीच में से अगर रोड बनानी है या कुछ क्लियर लैंड करना है तो उनको फोर्सफुली लेबर करवाते थे. सो दीज पीपल वर रियली रियली अपसेट विद दिस. तो इन लोगों ने अपना एक ग्रुप बना रखा था, इफ वी टॉक अबाउट दिस स्पेसिफिक टर्म्स, अलूरी सीताराम राजू. तो एक मिलिटेंट गोरिल्ला मूवमेंट था 1920s में. गोरिल्ला मूवमेंट आई टोल्ड यू कि क्या होता है कि जंगल में से आते हैं वो लोग छुपा के अचानक से ब्रिटिशर्स पे अटैक करते हैं एंड दे गो एंड हाइड बैक. अब इट वाज लेड बाय अलूरी सीताराम राजू और अलूरी सीताराम राजू को माना जाता था कि ही इज हैविंग सम काइंड ऑफ यू कैन से सुपर पावर और वो इंकारनेशन थे गॉड के. उनको बुलेट भी कुछ नहीं कर सकती, वो लोगों की प्रॉब्लम ठीक कर सकते हैं अगर किसी को कोई इंजरी हो कोई प्रॉब्लम हो. वो गांधी जी के सपोर्टर थे, उन्होंने बोला था खादी पहनो गिव अप ड्रिंकिंग, बट वो बोलते थे कि ब्रिटिशर्स है ना वायलेंस के बिना मानेंगे नहीं. तो ये लोग ब्रिटिश पुलिस स्टेशन को बहुत ज्यादा अटैक करते थे और उसके बाद ये लोग गोरिल्ला वॉरफेयर करते थे फॉर स्वराज. 1924 में ब्रिटिशर्स ने इनको पकड़ लिया और इनको एग्जीक्यूट कर दिया एंड उसके बाद ही बिकेम द फर्स्ट हीरो ऑफ दैट एरिया. उसके बाद जो अपनी नेक्स्ट चीज थी वो थी प्लांटेशन वर्कर्स की. जो प्लांटेशन वर्कर्स थे असम में इंडिया में, उनको कॉन्ट्रैक्ट के बेसिस पे काम पे लेके जाया जाता था और उसके बाद उनसे काम करवाया जाता था जिसमें उनको वापस अपने घर जाने की परमिशन नहीं मिलती थी. मतलब जा तभी सकते अगर ब्रिटिशर्स परमिशन दे और ब्रिटिशर्स परमिशन नहीं देते. तो जब इनके पास ये न्यूज पहुंची कि भाई अपने कुछ है ना नॉन कॉपरेशन शुरू हुआ है
तो इन्होंने सोचा कि किसी तरीके का गांधी राज आ गया और सबको विलेजेस में अपने अपने लैंड मिलेंगे एंड एवरीवन कैन कंटिन्यू विद द ओन फार्मिंग, नो नीड टू वर्क फॉर अदर्स, एंड दे स्टार्टेड रनिंग टुवर्ड्स द रेलवे स्टेशन एंड द जहाँ पे हार्बर जहाँ पे स्टीमर शिप्स है। बट देयर बैड लक की स्ट्राइक थी रेलवे स्टेशन और स्टीमर की भी, सो दे वर कॉट एंड दे वर बीटन अप बैडली एंड टेकन बैक टू द प्लांटेशन एंड हैड टू वर्क अगेन, जिसमें इनको बीटन अप भी किया, पनिश भी किया गया। तो इससे क्या, उसके बाद फाइनली क्या हुआ, 1922 में चौरी चौरा में एक पीसफुल ग्रुप जा रहा था जिसपे ब्रिटिशर्स ने, ये पुलिस ने अटैक कर दिया और इनको भी गुस्सा आ गया एंड दीज पीसफुल प्रोटेस्टर्स अगेन अटैक्ड दीज पीपल जो पुलिस स्टेशन और उसको बर्न कर दिया। 22 पुलिसमैन मर गए, जिसके कारण जब गांधी जी ने देखा इतना वायलेंस हो रहा है तो ही सेड दैट आई एम कॉलिंग ऑफ दिस मूवमेंट बिकॉज ही ऑलवेज सेड मेरे मूवमेंट तो नॉन वायलेंस वाले ही होंगे और बिकॉज वायलेंस आ गया तो आई एम कॉलिंग ऑफ दिस मूवमेंट, विद दिस नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट वाज कॉल्ड ऑफ। तो इस पूरे इंसिडेंट में दो ये फेल हो गया, पर और ये कुछ प्रॉब्लम्स है कि सब लोगों ने अपने हिसाब से इसका मतलब निकाला। पर पॉजिटिव बात यह है कि ऐसे टर्म जैसे स्वतंत्र भारत और सारे मिलके एक साथ प्रोटेस्ट करना अगेंस्ट ब्रिटिशर्स ताकि वी ऑल गेट आवर इंडिपेंडेंस वाज अ पॉजिटिव थिंग जो अपने को आगे हेल्प करेगी। और लीडर्स को पता चल गया कि नेक्स्ट मूवमेंट स्टार्ट करने से पहले अपने को लोगों को बताना है कि स्वराज का मतलब क्या है और मास मूवमेंट किस तरीके से अपने को करनी है। ओके, so rest part of the chapter we'll revise on Friday, and Friday do get your maps as well, we'll do the map also, two political maps of India you should have so that we can do the map work of this chapter as well. So revise the chapter again and if you have any problem we can discuss it. So for today that is it, meet you all in the next class.